एक किसान अपने खेत में हल चला रहा होता है। तभी अचानक तेज आंधी और बारिश शुरू हो जाती है। बिजली की जोरदार चमक से किसान का खेत पूरी तरह खराब हो जाता है। किसान टूटकर जमीन पर बैठ जाता है और रोने लगता है। ये सब पास के पेड़ पर बैठा एक कबूतर देख रहा होता है। कबूतर किसान की हालत देखकर शहर की ओर उड़ जाता है। थोड़ी देर बाद कबूतर एक ट्रैक्टर खरीदकर वापस आता है और किसान को दे देता है ताकि वो फिर से खेती कर सके। लेकिन किसान की आंखों से आंसू नहीं रुकते, क्योंकि माँ के लिए तो हर कोई लाइक कर देता है।